हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने यूट्यूब चैनल पर पहली वीडियो के साथ हाज़िर हूँ और आपको ये बताता चलूँ कि सीज़न तो स्टार्ट हो गया है और आज ही मैंने यहाँ मटकियाँ लगाई हैं, देख सकते हैं। अभी उस मटकी पर जो है वो उसका ढक्कन लगाना है। और आपको बता दूँ, आजकल जो पैरट्स हैं वो बारिश की वजह से बीमार बहुत हो रहे हैं। जैसे को सामने आप देख सकते हैं, बैठा हुआ है। और ऊपर आप सबको मेरा यही मैसेज है कि आप सब अपने अपने बर्ड का अच्छी तरह ख्याल रखें और इस सीज़न का अच्छी तरह फ़ायदा उठाएं। खुदा हाफिज़।